It's about Lucknow. I've heard that there is some kind of festival is going on in Lucknow, named Lucknow Literature Festival 2016. Well, I want to know, what is this festival about? Like this, every audience wants to know, the nation wants to know, what is this Lucknow Literature Festival 2016? I'm giving you 10 seconds. Tell me, what is this Lucknow Literature Festival 2016? That was enough. मैं रविश कुमार. बदल रहा है हमारा देश और यही आस है हर दिल में कि सवर रहा है हमारा देश. कहीं युवा कर रहा है सोशल मीडिया पे डिमोनेटाइजेशन की बात, तो कहीं युवा कर रहा है हमसे आज मुलाकात. तो आइए चलते हैं नवाबों के शहर लखनऊ में, जहां हो रहा है लखनऊ लिटरेचर कार्निवल का आगाज. बहुत से देखिए इसे, यही है वो फेस्टिवल जो लखनऊ लिटरेचर फेस्टिवल के नाम से जाना जाता है. और यही फेस्टिवल सारे युवाओं को अपनी ओर आकर्षित कर रहा है. तो जानते हैं ये आखिरी दिन कौन सा गुल खिलाता है. जी हाँ, जोरदार तालियां हो जाए. ये एक इंट्रोडक्शन मीडिया मैजिक का. बहुत बहुत शुक्रिया. हमारे साथ है राहुल, अभिषेक और प्रतीक. थैंक यू. इट्स हार्ड टू इवन इमेजिन दैट 10 इयर्स अगो देयर वाज नो फेसबुक, नो ट्विटर. Social media has made it possible for like-minded individuals to discuss important topics, widen their personal knowledge, and discover things they never knew before. For example, young people around the world are now more involved than ever in their country's politics. The recent presidential elections in the US are proof of that. Social media has contributed to that increase in a big way. One can promote their products, their organizations, and themselves too, in the way they wish to. Neta, abhineta, koi bhi ho, seedhe Twitter ke zariye apne supporters ke saath jud jate hain. Badi badi team hai jo bade bade logon ke social networking accounts handle karte hain. Aaj is dilchasp mudde par baat karenge hamare is satr mein, media magic, social or anti-social. Please welcome Mr. Amit Malviya, Mr. Rachit Seth, and Mr. Om Thanvi in conversation with Richa Nirodh and Mr. Guru Prakash. Please welcome on stage Mr. Amit Malviya. Mr. Amit Malviya is the national head of BJP's Information and Technology Department, a former banker. He worked in leadership position with leading multinational banks. He now mentors and invests in early startup companies. His interest lies at the intersection of politics and economics. I welcome Mr. Rachit Seth. He's a qualified architect and is a part of the communication department of the Indian National Congress. As a communication enthusiast, his expertise lies primarily in research work. He has also been part of the AICC digital media team. I welcome Mr. Om Thanvi. Mr. Om Thanvi, born in District Jodhpur, Rajasthan in 1957, is a writer and editor. He started journalism in his student days in 1977, contributing to weekly Marudeep Daily, Yug Prakash, and weekly Reviver. He worked with Rajasthan Patrika Group in Jaipur. At present, he is visiting professor at the Center for Media Studies, School of Social Science, JNU. He writes travelogues and critical essays. I welcome Richa Nirodh. Richa Nirodh on stage, an Indian primetime news anchor. She was a primetime news anchor with IBN 7, hailing from Jhansi. She kick-started her career with Doordarshan, and today she hosts shows on various social issues. One of her prominent shows is Zindagi Live on IBN 7. Besides this, she's also an RJ for Big FM. I welcome Mr. Guru Prakash, an Ambedkarite. Mr. Guru Prakash is here? Oh, is here. So let's start with this interesting session. बहुत ही interesting होने वाला है. बहुत सारे interactive session भी हम इसके बाद करेंगे. तो शुरू करा जाए ये सत्र Media Magic. सबसे पहले मैं आप लोगों से पूछना चाहूंगी, आप में से कितने लोग ट्विटर पर हैं? हाथ उठाएं प्लीज. कम है. फेसबुक पर थोड़े ज्यादा हैं. ट्विटर पर कितने लोग ट्रोल्स से कभी परेशान हुए हैं, आपको गालियां खानी पड़ी हैं कोई स्टैंड लेने की वजह से?
बड़े कम लोग हैं, हमको तो रोज़ पढ़ती हैं। अमित रचित, सबसे पहले मैं आपसे पूछना चाहूँगी, ट्विटर पर ही एक ये हैशटैग पिछले एक दो साल में ज़्यादा चल गया है, पेड मीडिया। और सबसे अच्छी बात आजकल ये हो गई, अच्छी या बुरी मतलब हमारे तो दिल का दर्द है ये, खासकर तो इसमें आई थिंक रचित विल बी हैप्पी बिकॉज कांग्रेस का उतना हमारा नहीं होता, बीजेपी और आपका बहुत क्लियर फंडा है। आपने अगर बीजेपी के अगेंस्ट कुछ बोल दिया या नेता के अगेंस्ट बोल दिया तो आप बेईमान और देशद्रोही हो गए और पेड मीडिया हैशटैग चल गया। अगर आपने आम आदमी पार्टी के नेता या उनके खिलाफ कुछ बोल दिया तो आप उनकी नज़र में बेईमान हो गए। तो मतलब अब बेईमानी, ईमानदारी के और देशभक्ति के सर्टिफिकेट्स ट्विटर पर ही मिलने लगे। तो मुझे लगता है कि सबसे पहले तो आपसे पूछती हूँ कि पेड मीडिया हैशटैग तो ठीक है, पेड ट्रोल्स होते हैं ना? देखिए, इस सवाल का जवाब देने से पहले मैं एक कॉन्टेक्स्ट सेट कर दूं कि सोशल मीडिया में अगर राइट नैरेटिव, जो अल्टरनेट नैरेटिव जिसको कहा जाता है, वो इतना स्ट्रांग है तो वो क्यों है। आमतौर पे हमारे देश में जो डिस्कोर्स रहा है कई सालों से, वो मेनस्ट्रीम मीडिया और टैक्स फंडेड इंस्टीट्यूशंस ने डोमिनेट किया है, और वो विचारधारा काफ़ी हद तक वामपंथी रही है और काफ़ी हद तक पॉलिटिकल रही है, चाहे वो हमारी हिस्ट्री की टेक्स्ट बुक्स हों या फिर जनरल नैरेटिव हो अबाउट सोशलिज्म, सेक्युलरिज्म, वो एक लेफ्ट डोमिनेंस के अंडर रही है। जब सोशल मीडिया आया तो उसने एक अल्टरनेट वॉइस को आवाज़ दी जिस पे लोगों ने अपनी ओपिनियंस एक्सप्रेस करना शुरू करी, और उस एक्सप्रेशन के जो मैनिफेस्टेशंस हैं वो अलग अलग रहे। कुछ लोग बहुत अच्छे लेख लिखते हैं लेकिन कुछ लोग अपनी बात 140 कैरेक्टर्स में कहकर समाप्त कर देते हैं, और क्योंकि हर आदमी अलग अलग स्कूल में गया, अलग अलग तरह की शिक्षा पाई, इसलिए उनके एक्सप्रेशन के माध्यम अलग रहे। कुछ लोग बहुत सोफिस्टिकेटेड नहीं रहते लेकिन अपनी बात कहने के लिए कुछ ऐसी भाषा का प्रयोग कर लेते हैं जो अग्रेसिव होती है, जो नहीं होना चाहिए। लेकिन ये जो ट्रोल शब्द आया, ये एक कन्वीनियंट लेबल है जो लोगों ने उन लोगों पे लगा दिया जिनसे वो डिसएग्री करते थे। और आमतौर पे पहले भी एडिटर्स को लेटर्स आते होंगे जिसमें एक बहुत नाराज़गी जाहिर करी जाती होगी उनके बारे में, लेकिन अगर वो आपकी लाइन ऑफ थिंकिंग से नहीं है तो आप उसको डस्टबिन में फेंक दें, उसको रिकॉग्नाइज ही ना करें। लेकिन सोशल मीडिया आने के बाद लोग इतना समय नहीं लगाते चिट्ठियाँ लिखने में, भेजने पर सीधा अपना फीडबैक देते हैं, और कई बार जिन लोगों को ऐसी पोजीशंस पे रहने की आदत हो जहाँ पे वो जो कहें वो नैरेटिव हो जाए और उसको आम आदमी चैलेंज करे, तो ऑब्वियसली तकलीफ होना लाजमी है, और फिर उनको उन्होंने ट्रोल कह दिया। तो ये ट्रोल का एक संदर्भ है, तो ये अगर हम समझें तो आई थिंक जी यहाँ पे मैं थोड़ा सा ऐड करूँगी। डिसएग्रीमेंट में तो हमेशा एक हैशटैग, अगर आपने कभी नोटिस किया, मैं कहती हूँ लेट्स अग्री टू डिसएग्री। ओम जी, आजकल आपने अब इतने सालों की पत्रकारिता के बाद लेटर टू एडिटर में शिकायतें आ जाए, फीडबैक आ जाए, सब मंजूर है, लेकिन जब कैरेक्टर असैसिनेशन होते हैं, जब आपसे कहा जाता है कि आप पाकिस्तान चले जाओ, आप यहाँ चले जाओ, आपसे कहा जाता है कि मतलब मेरे घर में तो दोनों बीजेपी और आपसे पैसों के सूट केस आने चाहिए, मतलब जो जिस तरह के कमेंट्स आते हैं, क्योंकि आप ऑड इवन की तारीफ लिख दो तो कहा जाता है आपसे कितने पैसे लिए आपने, डिमोनेटाइजेशन की तारीफ लिख दी तो कहा गया कि बीजेपी से कितने पैसे आए, तो मतलब हम तो पता नहीं करोड़पति अरबपति होने चाहिए। ये वेयर टू ड्रॉ द लाइन, आप फीडबैक दीजिए, आप डिसएग्री कीजिए, लेकिन जिस तरह से मैं आपके भी कई बार ट्वीट पढ़ती हूँ, जिस तरह से गालियाँ दी जा रही हैं, इसको कहीं कंट्रोल किया जा सकता है? या उन्होंने कहा कि अब सबको फीडबैक देने का मौका मिल गया है तो कुछ भी लिखेंगे? देखिए, एक नया माध्यम है और अभी ठीक से लोगों ने इसको समझा भी नहीं है कि ये माध्यम जो है, क्योंकि अंग्रेजी में माध्यम मीडिया को हम लोगों ने पत्रकारिता के लिए मीडिया शब्द दिया अंग्रेजी का, तो इसको भी लोगों ने कहा कि ये भी चूँकि सोशल मीडिया है तो ये भी पत्रकारिता है, जबकि सोशल मीडिया पत्रकारिता नहीं है। वो एक बहुत सशक्त माध्यम है और एक तरह का कहना चाहिए कि एक तरह की क्रांति है कि हर व्यक्ति को एक ज़ुबान मिल गई, एक बात कहने का उसको मंच मिल गया, और भी कई लोगों को फ़ायदा हुआ, जैसे रिटायर्ड लोगों को भी लगा कि अपनी बात कहने की जगह है, और जो और नौकरियों से रिटायर हो गए उनको भी कुछ न कुछ अपना वक्त काटने का मिला। अरे कुल मिलाकर के अपनी बात कहने का एक ठिकाना जो है वो मिला, और पत्रकारिता नहीं है। ये मैं इसलिए कहता हूँ कि संपादक है,
तो जो लिखता है वही उसको नहीं छाप देता है या शाया नहीं कर देता है जिस तरह से सोशल मीडिया में संभव है। तो ये दो अलग तरह की चीज़ें पत्रकारिता नहीं है, वो एक निजी भड़ास का माध्यम है। भड़ास कोई बुरा शब्द नहीं है, कभी कभी हम सबको अपने भीतर की भड़ास निकाल देनी चाहिए। बीमारियों से बचने के लिए भी अपनी कुंठाएँ चीज़ें निकाल देना ज़रूरी होता है। तो वो एक तरीके से कई जगह कुंठा निकालने का माध्यम भी बन जाता है, कई जगह भड़ास निकालने का माध्यम भी बन जाता है। लेकिन वो जितना अंश है इस तरह की चीज़ों का या गाली गलौज का, लेकिन अगर आप पाएं अच्छा अंश बहुत ज़्यादा है। मेरे ख्याल में जो हिंदी साहित्य के सुनहरे दिन कहे जाते थे, जिनमें महादेवी वर्मा, बच्चन, अज्ञे, छायावाद, नई कविता, ये सब दौर था, उनको उतने पाठक नहीं मिले होंगे जितने सोशल मीडिया की वजह से आज मिले। 1000 किताब अगर छपती थी प्रकाशक से किसी कवि की, निराला की या प्रसाद की, वो 1000 कॉपी उनके जीते जी तो बिकती नहीं थी। कुछ वो खुद बांट देते थे, कुछ किसी लाइब्रेरी में चली जाती थी, और कुछ जो है वो सच्चे पाठकों तक पहुंचती थी। आज अगर निराला की कविता किसी को पसंद आए और किसी मौके पे वो वहाँ पे शाया करे फेसबुक पर, तो आप मान के चलिए कि हजारों हजार लोगों तक पहुँच जाती, तो आगे से आगे लोग उसको और साझा करते हैं। और कई अच्छी चीज़ें लिखी जा रही हैं। अभी जो जिस तरह का परिवेश चल रहा है उसमें लोगों ने हरिशंकर परसाई का व्यंग्य जो लिखा गया था नेहरू जी के ज़माने में, और कालजयी चीज़ें कालजयी होती हैं, वो अभी मोदी जी के ज़माने में उसका प्रयोग हुआ, और वो इतना उसको, यानी मैंने ही उसको अपने यहाँ पे जब दिया तो करीब 1500 लोगों ने उसको और आगे साझा किया। मैं आप पहुँच सकते हैं, मान सकते हैं कि 1.5 लाख लोगों ने उसको पढ़ा होगा, तो 1.5 लाख लोगों ने तब शायद ही पढ़ा होगा जब किताब का ज़माना था। तो साहित्य को भी मतलब एक प्रसार मिला है, अच्छी चीज़ों को भी प्रसार मिला है, लेकिन ये जो हिस्सा है इसको लेके हमको बेचैनी इसलिए ज़्यादा होती है क्योंकि ये हमको तंग करता है। गाली जो है आप आपस में सुन सकते हैं, लेकिन सार्वजनिक तौर पे जब दी जाती है तो बुरा लगता है। इसमें मेरा कहना यही है कि हमारा एक तो लोकतंत्र ही अभी 70 साल का है, और किसी लोकतंत्र में 70 साल जो है वो घुटनों से चलने के होते हैं। इसलिए बहुत सारी चीज़ें हम देखते हैं कि हमारे लोकतंत्र में गुंडे दिखाई देते हैं, मवाली दिखाई देते हैं, ऐसे लोग चले आते हैं जिनको अर्थशास्त्र की समझ नहीं है, और पूरे देश को जो है वो धकेल देते हैं कि ऐसी दुनिया में जैसे कि अर्थशास्त्र की सबसे बड़ी जानकारी समझ उनके पास थी, आज तक कभी कोई नहीं, और लगता है क्रांति देश में होने वाली है। 50 तरह की चीज़ें होती हैं, लेकिन उससे लोग जितने बेचैन होते हैं, तब मैं वही बात कहता हूँ जो इस मामले में कहता हूँ कि अभी लोकतंत्र घुटनों के बल चलता है। तो सोशल मीडिया भी जो है वो अभी शुरू हुआ है, उसमें भी चीज़ देखने में आती हैं, और कई बार हमको बहुत दुखी करती हैं, बहुत ऐसी गालियाँ पड़ती हैं कि कई बार दूसरे लोग कहते हैं कि आप कैसे पढ़ते हैं, पर कई बार इसके लिए चमड़ी हम लोग तो मोटी कर लेते हैं, कई बार लोग नहीं कर पाते। जैसे रवीश कुमार हैं, उन्होंने फेसबुक और ट्विटर से संन्यास ले लिया था, तो मैंने अभी मैदान छोड़ा नहीं है, पर लोग हैं वो पूरी इसकी कोशिश करते हैं, पर मैं जानता हूं कि वो लोग लोकतंत्र के विरोधी हैं, और उनकी कोशिश एक ही है कि सवाल खड़े करने वाले जो लोग हैं उनको किस तरह से आप रोकें। लोकतंत्र में सवाल उठने बंद हो जाते हैं तो लोकतंत्र जो है समझिए खत्म होता है। वो लोकतंत्र के विरोधी हैं, उनको आप ट्रॉल कहिए, कुछ भी कहिए, और वो कई पार्टियों में हैं। उसके लिए सिर्फ ये मानना कि कोई एक पार्टी पैसा दे करके एक छत के नीचे लोगों को बिठा के रखती है, ऐसा नहीं है। विरोधी पार्टी भी ये काम करती है। सत्ताधारी पार्टी को दर्द ज़्यादा होता है तो दूसरी पार्टी सत्ता में आएगी, तो आप मान के चलिए कि उनके लोग भी इसी तरीके का काम कर रहे होंगे। बाकी रवीश ने छोड़ दिया, मैं वीकेंड ब्रेक्स लेती रहती हूँ कभी कभी, 10 दिन के लिए जब गालियाँ ज़्यादा हो जाती हैं, एंड अदरवाइज आई प्रेफर ब्लॉकिंग पीपल। रचित, कई बार होता है हम लोग जब ट्वीट करते हैं ना कि बीजेपी आप, तो कई बार लोग मजाक उड़ाते हैं कि कांग्रेस की कहीं गिनती भी नहीं हो रही है। तो सोशल मीडिया को आप लोग सीरियसली लेना नहीं चाहते, या वहाँ अपना कॉम्पिटिशन नहीं दिख रहा, या आई मीन वाई आर यू नॉट सो एक्टिव? कम से कम अच्छी बात कह सकते हो, ट्रोल नहीं होते आपसे। देखिए, ये बात सच है कि कांग्रेस इतनी जल्दी सोशल मीडिया को सीरियसली नहीं ली थी। जब 2009 में, अगर आप लोग को याद होगा, तो कांग्रेस अर्बन सेंटर्स में कांग्रेस और उसकी अलायंस करीब 30 सीटें जीती थी, दिल्ली, बॉम्बे, अगर उसके अलायंस मिलाते कलकत्ता, चेन्नई सब। तो सामने वाली हमारी पार्टी बीजेपी ने देखा कि अर्बन कॉन्टेक्स्ट में कांग्रेस यूपीए ठीक कर रही है। उस टाइम, मैं उस वक्त की बात कर रहा हूँ, अगर जो यहाँ पे पॉलिटिक्स फॉलो करते होंगे उनको मालूम होगा। तो उसके बाद एक प्लेटफॉर्म, उस टाइम तो फेसबुक भी ठीक से नहीं आया था, एक प्लेटफॉर्म चलता था ऑर्कुट, अगर लोगों ने, जो सोशल मीडिया पे होंगे उनको मालूम होगा। तो उस ऑर्कुट पे बीजेपी धीमे धीमे एक्टिव होना शुरू की थी,
और जितना मुझे मालूम है अमित जी ज़्यादा बता पाएंगे कि आरएसएस के आईटी मिलन्स होते थे बैंगलोर में चेन्नई में जहाँ पे यंग प्रोफेशनल्स को ये कैसे सोशल मीडिया यूज़ किया जाए उसके लिए ट्रेन किया जाता था इसका उन्हें फायदा मिला इसका उनके इनको फ़ायदा मिला दैट्स व्हाट आई वाज कमिंग टू सो अब क्या है कि जब कांग्रेस धीमे धीमे ऐसा लगा कि 2011 के बाद जब इंडिया अगेंस्ट करप्शन मूवमेंट शुरू हुआ और अन्ना हजारे जी सोशल मीडिया से इतना फेमस हो गए देखा जाए तो उनके इंडिया गेट और जंतर मंतर के क्राउड भी सोशल मीडिया से ही आए थे तो उसके बाद कांग्रेस को धीमे लगा तो पर उस टाइम दे हैड मिस द बस अनफॉर्चुनेटली नाउ आफ्टर 2014 एंड इन द लास्ट टू ईयर्स वी हैव स्टार्टेड हम लोगों ने शुरू किया है धीमे धीमे अपनी प्रेजेंस एस्टैब्लिश करने का सोशल मीडिया पे ऑफकोर्स मैं ये नहीं कहूँगा कि कोई पार्टी कैडर बेस्ड तरीके से सोशल मीडिया नहीं यूज़ करती और कांग्रेस का एक और प्रॉब्लम भी है कि वो मास बेस्ड पार्टी है वो कैडर बेस्ड पार्टी नहीं है कि जैसे कम्युनिस्ट हो गए या जैसे बीजेपी हो गई तो उनको कैडर को आपने अगर एक इन्फॉर्मेशन एक ग्रुप को दे दी तो वो सारे ग्रुप को नीचे तक फिल्टर आउट कर जाती है पर कांग्रेस क्योंकि मास बेस्ड पार्टी है उसका कोई स्पेसिफिक ऑर्गेनाइजेशन कैडर के तरीके से नहीं है कि एक कैडर आता है उसके अंदर डेफिनेट इलेक्शंस होते हैं इस तरीके का नहीं है इसलिए वो सोशल मीडिया को इतनी जल्दी अपना नहीं पाए थे अब आप देख रहे होंगे कैडर बेस्ड पार्टीज़ में भी थोड़ा इशू है कि अभी ऋचा जी बात कर रही थी ट्रोल एक्सेट्रा का मैं ये नहीं कहूँगा कांग्रेस में कोई नहीं करता पर अगर आप एक क्वेश्चन ट्विटर पर पोस्ट कर लें कि इन तीनों चारों पार्टीज़ के अंदर सबसे ज़्यादा कौन अब्यूजिव लैंग्वेज यूज़ करता है तो आपको अपने आप ही रिजल्ट पता चल जाएंगे और कांग्रेस किस पोजीशन पे होगी वो भी आपको पता चल जाएगा अमित आपको लगता है कहीं अब मॉडरेशन क्योंकि अभी इतना बड़ा हो गया है कुछ साल पहले हर कोई ट्विटर पे नहीं था या उस पे नहीं था या आजकल जिस तरह से पोस्ट वायरल हो जाती हैं बिना ये वेरीफाई किए कि जो कहा जा रहा है वो सच कहा जा रहा है झूठ वो बहुत डेंजरस सिचुएशन भी कई बार पैदा कर सकता है मतलब दंगे हो सकते हैं कुछ भी हो सकता है आपको लगता है कि मॉडरेशन बहुत ज़रूरी है आप टीवी डिबेट में बैठे कोई मॉडरेट कर लेगा आप को गाली देंगे हाथापाई करेंगे कोई है जो उसको रोक सकता है ट्विटर पे कौन रोकेगा देखिए ये सवाल जो मॉडरेशन का पूछा जाता है वो हमें सेंसरशिप की तरफ ले जाता है मेरा ये मानना है कि फ्रीडम ऑफ स्पीच हमारे देश में एब्सोल्यूट होनी चाहिए जो नहीं है जब फर्स्ट अमेंडमेंट हमारे देश में लाया गया पंडित नेहरू ने तो उन्होंने भी फ्री स्पीच पे रीज़नेबल रिस्ट्रिक्शंस लगाए और मेरा मानना है कि डेमोक्रेटिक सेटअप में किसी भी डेमोक्रेसी में फ्री स्पीच एब्सोल्यूट होनी चाहिए तो मैं मॉडरेशन के पक्ष में बिल्कुल नहीं हूँ इनफैक्ट मैं ओम तन्वी जी से एक मुद्दे पे डिफ़र भी करता हूँ जहाँ वो कहते हैं कि पत्रकारिता में एक एडिटर होता है जो वेरीफाई करता है जो लिखा जाता है लेकिन हमने कई बार ऐसा देखा है कि मीडिया की न्यूज़ गलत होती है मीडिया की न्यूज़ सच नहीं होती है और उसमें बहुत एडिटोरियलाइजिंग होता है आप जो तस्वीर दिखाना चाहते हैं आप वो दिखाते हैं आपने रवीश का जिक्र किया तो अभी हाल में ही डीमोनेटाइजेशन के इशू को लेके उन्होंने एक इंटरव्यू किया आज़ादपुर मंडी में जिसमें जिस सज्जन को वो लेकर आए ये बताने के लिए हमें कि बहुत दिक्कत हो रही है वो कांग्रेस की ट्रेड यूनियन के लीडर थे और उस पार्टी से टिकट चाहते थे और इसको सोशल मीडिया ने एक्सपोज किया तो ऐसी बहुत चीज़ें हैं विकृतियां मीडिया में भी हैं विकृतियां सोशल मीडिया में भी हैं जैसे तन्वी जी ने कहा हम 70 साल की डेमोक्रेसी हैं बहुत लंबा सफ़र हमें तय करना है मैच्योर होने के लिए और मुझे ऐसा लगता है कि पिछले 2 साल में सोशल मीडिया को भी यूज़ करने वालों में एक मैच्योरिटी आई है भाषा में संयम आया है और हमारा मानना तो ये स्पष्ट है कि अगर मैं आपसे फेस टू फेस मिलूं और जिस तरीके की भाषा और जिस तरीके का एक्सप्रेशन यूज़ करूं उसी तरीके से मैं सोशल मीडिया पे करूं बट ये अनफॉर्चुनेट है कि ऐसा नहीं होता है लोग कई बार एनोनिमिटी को यूज़ करते हैं लोगों का चेहरा तक नहीं होता प्रोफाइल पिक्चर में अपनी पार्टी का नेता की फोटो लगा लेते हैं लेकिन इसका एक दूसरा पक्ष भी है और वो इंडिया के कॉन्टेक्स्ट में रेलेवेंट नहीं है लेकिन अगर आप डिक्टेटोरियल कंट्रीज़ में जाएँ जैसे जहाँ पे वन पार्टी रूल है या जहाँ पे देर इज़ अ फैक्शन अदर देन द डेमोक्रेटिकली इलेक्टेड गवर्नमेंट जो रूल करती है तो वहाँ पे एनोनिमिटी का बहुत इम्पॉर्टेंट भूमिका है जो अरब स्प्रिंग हुआ उसमें एनोनिमिटी वॉज वेरी इम्पॉर्टेंट
ऑल्दो अरब स्प्रिंग का जो आउटकम रहा वो उतना डिजायरेबल नहीं रहा, लेकिन जो रेवोल्यूशन रहा, अगर एनोनिमिटी नहीं होती इस देश में तो नहीं हो पाता. तो प्लसेज हैं माइनसेज हैं. द ब्यूटी लाइज इन यूजिंग द पॉजिटिव्स ऑफ द मीडियम. जो टूल्स हैं वो आपको इक्विप करते हैं कि आप किस तरीके का इंटरेक्शन चाहते हैं, आप उनको ब्लॉक कर सकते हैं. और मेरा तो ये भी मानना है कि हमारे देश में जो कानून हैं वो भी इतने सक्षम हैं कि अगर किसी तरीके का आपको हैरेसमेंट होता है ऑनलाइन या डिजिटल वर्ल्ड में, तो आप उसको कंप्लेन कर सकते हैं, परस्यू कर सकते हैं. तो ये मेरी इस मुद्दे पे धारणा है. प्रकाश, आपको पूछना चाहेंगे? मैं तो इस पर आई कैन गो ऑन एंड ऑन. मेरा प्रश्न ओम थानवी साहब से. सर, आप ट्रेडिशनल मीडिया को यहाँ रिप्रेजेंट करते हैं. हम लोगों ने देखा है किस प्रकार सोशल मीडिया के आने के बाद ओपिनियंस अपने पोलराइज होने लगे हैं. कोई एक पक्ष में बोलता है, कोई दूसरा दूसरे पक्ष में बोलता है, कोई थर्ड ओपिनियन, कोई ऑल्टरनेट नैरेटिव लेने वाला व्यक्ति आज के समय में है नहीं, जैसा कि मेन स्ट्रीम मीडिया में था. तो क्या यहाँ पे आप मेन स्ट्रीम मीडिया और सोशल मीडिया में एक विरोधाभास देखते हैं? देखिए, मैंने बताया कि इसको मैं मीडिया मानता ही नहीं. हम मीडिया शब्द की वजह से कन्फ्यूज करते हैं. हम मीडिया पत्रकारिता के लिए जब इस्तेमाल करते हैं, वहाँ जब मीडिया इस्तेमाल करते हैं वो पत्रकारिता नहीं है. ये मैं तो आपको पहले कह चुका हूँ. ये बात ठीक कही मालवीय जी ने कि पत्रकारिता में भी जो है गड़बड़ काम होता है, और ये कहना कि संपादक है वो नज़र रखता है या इसके लिए वो ठीक से नहीं रख पाता है, पर इसका मतलब ये नहीं कि वहाँ नहीं होता है. और इस किस्म के संपादक इस देश में हुए हैं, फ्रैंक मॉरिस और बीजी वर्ग की जो प्रभात जोशी, आपको पचासों नाम मिलेंगे जो हम लोग गर्व कर सकते हैं. तो संपादकों की बड़ी परंपरा है, लेकिन अब आजकल नहीं भी होते हैं. मालिक ही संपादक बन के बैठ जाता है. मालिक भी योग्य हो सकता है, लेकिन कई अयोग्य लोग भी होते हैं, संपादक होकर भी अयोग्य होते हैं, वो अपवाद हैं. वहाँ पर तो कुछ ऐसा है ही नहीं ना. वो जो लिख रहा है वही संपादक है, वही मुद्रक है, वही प्रकाशक है, वही सब कुछ है. तो इसलिए वो मीडिया नहीं है. पर हाँ, वो सशक्त है, क्योंकि आपको अपनी बात कहने की ताकत देता है. पर आप अपनी बात कहने के लिए उसका इस्तेमाल करते हैं, वहाँ तक तो ठीक है. लेकिन अगर आप उसका इस्तेमाल कुछ और चीज़ों के लिए करते हैं और संगठित ढंग से करते हैं, तब क्या होता है कि एक किस्म की गुंडागर्दी पनपती है. आपने देखा होगा मुजफ्फरनगर के दंगों में इसका इस्तेमाल हुआ था. ये चीज़ साबित हो चुकी है. आने वाले दौर में भी ऐसा हो सकता है. अभी भी चीज़ें होती हैं, घटित होती हैं, उसके बाद में एक पार्टी ये सोच करके कि एक पार्टी ने गलती कर दी है और उनको बड़ा सुनहरा मौका मिल गया है, वो जिस तरह का अभियान छेड़ते हैं वो असल में उनका मकसद उस पार्टी से लोहा लेना है. लेकिन कभी कभी हालात ऐसे हो जाते हैं कि लगता है कि कहीं इसकी वजह से लोगों में इस किस्म की चीज़ न भड़क जाए कि आग लग जाए. सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि दंगे भड़कने का खतरा जो है. सोशल मीडिया जो है, हम इसलिए बात कर रहे हैं कि अनसोशल न हो जाए, कि उसका जो ये जो भीड़ तंत्र है, एक व्यक्ति अपनी अभिव्यक्ति करता है वहाँ तक तो ठीक है, वो गलत भी कर सकता है. मैंने कहा वो अपनी भड़ास निकालने की उसको आज़ादी है. जैसे हम लेटर टू द एडिटर, एक चिट्ठी आती है संपादक के नाम में हर व्यक्ति को, लेकिन उसमें जगह नहीं दे पाते हैं. इसमें इतनी जगह हो गई कि बगैर संपादक के और खूब सारी चिट्ठियाँ ही चिट्ठियाँ लोग अपनी बात कहते चल रहे हैं और लोग उनको पढ़ते हैं. ऐसा नहीं कि ऐसे आपको लोगों का मानस पता चलता है, लेकिन मुश्किल तब है जब लिखता कोई भी नहीं है. एक पार्टी लिख रही है या एक व्यक्ति लिख रहा है, वो सब अनाम है. पर ऐसी ऐसी आप जानते हैं कि ट्विटर पर और फेसबुक पे लोगों ने अब आईडीज बना रखी हैं कि नाम मोहम्मद रफ़ी का है, तस्वीर लता मंगेशकर की है, लिख रहे हैं किसी और की आवाज़ में. वो सब फर्जी है, हर कोई जानता है कि फर्जी है. ये जो फर्जीवाड़ा है, और कोई मतलब इसमें कोई विवाद कर नहीं सकता कि शक्ल देख के आप बता देंगे कि ये फर्जी है. थोड़ा और आगे जाके टटोल लीजिए तो आपको पता चल जाएगा कि फर्जी है. उनका कोई हिसाब नहीं है, और उसको नियंत्रित करने का अभी हमारे पास कोई, ये कहना कि यहाँ कानून है चले जाइए. हम भी जानते हैं लोग यहाँ पे गर्दन कट जाने पर भी जो है सोचते हैं अरे चले जाएंगे पुलिस के चक्कर में. लोग वैसे मामलों में भी नहीं जाते हैं. तो अब इसमें सोशल मीडिया पे किसी पे कोई हमला हुआ और पुलिस में चला जाएगा, ये बड़ा कहना आसान है. कुछ ऐसा तरीका निकालना होगा, चीज़ें करनी होंगी कि आप एक सिम कार्ड लेने जाते हैं तो आपको अपनी पहचान बतानी है.
इसमें भी कुछ तो किया हुआ है कि आपको पहचान बतानी है, तो उसके बावजूद क्यों इतनी फर्जी आईडीज बन जाती हैं कि आप फौज खड़ी करते हैं और उसके बाद में उनका इस्तेमाल जो है वो आप किसी को बदनाम करने में, दंगे भड़काने में और कुछ इस तरह की संगठित कहना चाहिए कि बदमाशियां करने में कर सकते हैं। इसको रोकने की चेष्टा अगर हो जाए तो मेरा मानना है कि ये जो माध्यम है ये बहुत महत्वपूर्ण माध्यम साबित हो सकता है। दूसरी बात, आपने जो कही रवीश वाला, मैंने चूँकि आज सुबह ही लौटा हूँ, मैं बाहर था 15 दिन, मैंने देखा नहीं कार्यक्रम, लेकिन ये हो सकता है कि जो कार्यक्रम प्रस्तुत कर रहा है उस व्यक्ति को मालूम भी न हो, शायद कि व्यक्ति को पार्टी का कार्यकर्ता होगा। सवाल नीयत को देखना है, अगर किसी षड्यंत्र की तरह और नीयत की तरह रवीश कुमार जैसा व्यक्ति काम करने लगे तो आप मान के चलिए कि जो है बहुत ही पत्रकारिता में गड़बड़ हो रहा है, लेकिन मैं ये नहीं मानता हूँ। हाँ, रवीश के विचार जो हैं वो आपको, जैसे मेरे विचार भी नहीं पसंद आते होंगे और कई बार तो हमारा विचार में बाद में मुझे भी लगता है कि हम कुछ प्रतिक्रिया में ज़्यादा गुस्सा व्यक्त कर रहे हैं, क्योंकि लोग जो जो भीड़ का हिस्सा हैं जिनका नाम भी हमको नहीं मालूम, वो जब हमको गाली दे रहे हैं तो अचानक हमारी प्रतिक्रिया में हम भी इतना ज़्यादा गुस्सा कर रहे हैं, शायद हम पत्रकारिता में, अब लोग कहते भी हैं कि आपने अखबार में तो इस किस्म से इतना गुस्से में नहीं लिखा, हम कह रहे हैं भाई अब ये चूंकि हम जानते हैं कि ये पत्रकारिता नहीं है, थोड़ी आज़ादी हमको भी मिल गई है, थोड़ी तुमको भी मिली हुई है, लेकिन नीयत जो है मैं नहीं मानता हूँ कि रवीश कुमार इस दौर में पत्रकारिता की एक मिसाल है। ऐसे लोग साहस के साथ खड़े हों जिनकी जान को खतरा हो और वो सुरक्षा न मांगे, सुरक्षा वो मांगे जो कायर हैं, जो सरकार की गोद में जाके बैठे हैं, 100 करोड़ रुपए की रिश्वत लेके जेल काट के आए, उनको सुरक्षा मिली है। सर, रवीश कुमार की हिम्मत है कि वो भीड़ के बीच में जाता है, अपनी बात कहता है, लेकिन हाँ चूक हो सकती है, लेकिन चूक को ये मानना कि आप नीयत आपकी ख़राब है, इसमें बहुत मेरा मानना है कि फासला हो जाता है। ये साबित करना, अगर नीयत जिस दिन साबित हो जाए कि हाँ मैं जो बात कहता हूँ लोगों को पसंद नहीं आती लेकिन मैं बेईमानी कर रहा हूँ तो मैं मान लूँगा। अभी कल ही मैंने एक किसी का जवाब लिखा, इसने कहा कि आप पार्टी जो है उसने एक साहित्य अकादमी की आपको जो उनकी संचालन समिति है उसकी सदस्यता, और वो उन्होंने पन्ना निकाल करके लगा दिया। तो मुझे हंसी आई कि मेरे खिलाफ़ ये मिला कि मैंने ये फ़ायदा उठाया किसी पॉलिटिकल पार्टी का, एक साहित्य अकादमी की संचालन समिति का मैं सदस्य हूँ, जबकि अब मैं उसे इस्तीफा भी दे चुका हूं, क्योंकि आप पार्टी के एक मंत्री ने इस किस्म का आचरण किया, बुरा लगा तो मैंने उससे भी इस्तीफा दे दिया, मैं हूं भी नहीं। तो अगर हमारे खिलाफ अगर इतनी इस तरह की चीज़ें निकलती हैं तो मान के चलते हैं कि हमारे खिलाफ कोई बड़ा लांछन नहीं है। आपने बहुत अच्छी, ये जो नियत जो इन्होंने कहा कि कोई व्यक्ति ले आया, इस बारे में और जाँच की जा सकती है, लेकिन ऐसा होता है पत्रकारिता में, गलतियों के उदाहरण, खबरों के उदाहरण बहुत दिए जा सकते हैं, लेकिन नीयत खराब साबित करना जो है वो आसान नहीं है, क्योंकि आम तौर पर जो प्रतिष्ठित पत्रकार हैं भूल होते हुए भी ये मैं मानता हूँ कि उनकी नीयत खराब नहीं है। नहीं, आपने नहीं, यहाँ पे किसी के नीयत पे कोई प्रश्न चिन्ह खड़ा नहीं हो रहा है। आपने मुजफ्फरनगर का जिक्र किया, बट कहीं ना कहीं हम लोगों ने देखा है कि युवाओं में वॉलंटियरिज्म का भाव जागा है। आजकल ऑपरेशन में ब्लड ग्रुप की आवश्यकता होती है, तो यहाँ बैठे युवा मुझे सहमत होंगे कि बी पॉजिटिव चाहिए, बी नेगेटिव चाहिए, वो सोशल मीडिया पे डालते हैं और अचानक से एक तूफान सा आ जाता है फोन कॉल्स का, ट्वीट्स का, मैसेजेस का, तो इसका एक सकारात्मक पक्ष भी है। लेकिन मेरा एक छोटा सा प्रश्न आपसे है भाई साहब, कि कहीं ना कहीं सोशल मीडिया से संवाद और विमर्श जो इस देश का था उसका विकेंद्रीकरण हुआ है, डिस्कोर्स हैज़ डेमोक्रेटाइज फर्दर एंड सोशल मीडिया एज अ टूल हैज़ हेल्प्ड इन इट, आपके विचार सुनना चाहता हूँ। तो साउंड जो है शायद वहाँ तो ज़्यादा साफ जा रहा होगा, आपस में इतना साफ नहीं आ पा रहा। मैं मेरा प्रश्न है कि विमर्श और संवाद इसका विकेंद्रीकरण हुआ है, द डिस्कोर्स हैज बीन डेमोक्रेटाइज्ड बाय द सोशल मीडिया, इस पे आप क्या कहना चाहेंगे? देखिए, विकेंद्रीकरण हो रहा है इसमें तो कोई बुरी बात है ही नहीं, ये तो अच्छी बात है। और राजनीतिक तौर पर मेरा मानना है कि भारत काफ़ी जागरूक है, यानी 70 साल में जितनी जागरूकता आई है उस पर तो हमें खुशी जाहिर करनी चाहिए कि हमारा ये जो सोशल मीडिया है वो राजनीति जो है उससे बहुत राजनीतिक तौर पे बहुत सजग है, लेकिन मुश्किल ये है कि इसका पसारा जो है इसका दायरा नहीं बढ़ता है। संगीत की बात अभी से पहला पिताजी ने जो सेशन किया, संगीत
ये हमारे यहाँ पे बहुत लोकप्रिय चीज़ है, सिनेमा कितना लोकप्रिय है, लेकिन आप ये पाएंगे कि सिनेमा, संगीत, साहित्य, कलाओं, उनकी जगह समाज में जितनी पहले थी, सोशल मीडिया के आने के बाद बढ़नी चाहिए थी, वो नहीं बढ़ती। तो जो है आप विकेंद्रीकरण कर रहे हैं, लेकिन वो सिर्फ एक राजनीतिक दायरे में हो रहा है, राजनीति से आगे जो है वो हमारा सोशल मीडिया जो है वो प्रसार नहीं पाता है। लेकिन जो इसके आपने जो ब्लड ग्रुप वाली जो बात कही, इस तरह के बहुत मामलों में तो सोशल मीडिया बहुत ही फायदेमंद हुआ है, लेकिन इसमें इसमें लगे आते मजाक का किस्सा भी बताऊं। किसी ने कहा कि सोशल मीडिया पे किसी ने कहा कि बच्चा खो गया है, और बच्चा बेचारा स्कूल अब जा नहीं पा रहा है, क्योंकि जैसे ही घर से निकलता है लोग पकड़ के ले जाते हैं कि ये मिल गया बच्चा, और वो बेचारा मिल चुका है और अब तो स्कूल जाने लगा है। तो ये तो एक मजाक की बात हुई, लेकिन बात इतनी जल्दी फैलती है कि कहीं मिले तो बताइएगा, और सचमुच लोग ढूंढ के ले आते हैं। तो ये तो ये भी एक तरह का विकेंद्रीकरण का फायदा ही है। हाँ अमित, आई वुड लाइक टू आस्क यू अ क्वेश्चन। देयर हैज बीन अ लॉट ऑफ टॉक टू रेगुलेट मीडिया, एंड द मेजर आर्गुमेंट व्हिच इमर्जेस फ्रॉम द साइड ऑफ द मीडिया इज दैट इट इज अ सेल्फ रेगुलेटरी मैकेनिज्म। सो व्हाट सॉर्ट ऑफ रेगुलेटरी मैकेनिज्म डू यू एडवाइस और सजेस्ट फॉर द सोशल मीडिया सिचुएशन इन इंडिया? See, like I said before, I am not in favor of any regulation of social media. I believe in free speech, and I believe in absolute free speech. And I also don't believe that the wisdom of the common man is any less than those who are in journalism, and those who believe that it is their birthright to pontificate or to set the narrative. Main Thanvi ji से बहुत vehemently disagree करता हूँ इस बात पे, जब ये किसी पत्रकार को प्रतिष्ठित का लेबल दे देते हैं। कोई पत्रकार प्रतिष्ठित है या नहीं है ये जनता तय करेगी, वो उसकी शो की रेटिंग्स तय करेगी। एक पत्रकार दूसरे पत्रकार को सर्टिफिकेट दे तो फिर तो ये एक इंसेस्टुअस क्लब बन जाएगा, और आप पत्रकारों को कुछ ना कहें क्योंकि पत्रकार फोर्थ पिलर है डेमोक्रेसी के, ये भी अब बिल्कुल रेलेवेंट नहीं रहा है। हमने, अगर मैं राजनीतिक इसमें बात करूँ, तो 2014 के हमने चुनाव देखे, शायद ही कोई ऐसा मीडिया हाउस होगा जिसने ये ना कहा हो कि नरेंद्र मोदी लेड भाजपा अगर देश में आई तो यहाँ दंगे हो जाएंगे। बहुत पत्रकारों ने कहा, हर रोज़ रात को आके कहते थे वो। आज भी वही एक्सपर्ट्स अब हमें बताते हैं कि मोदी सरकार की जो उपलब्धियाँ हैं वो उपलब्धियाँ कैसे नहीं हैं, राइट। और ये सिर्फ इंडिया का फिनोमिना नहीं है, ये वर्ल्ड ओवर होता है। अगर आप लोगों ने अभी रिसेंट अमेरिका का इलेक्शन देखा होगा, तो पूरा मीडिया, चाहे वो न्यूयॉर्क टाइम्स हो, चाहे CNN हो, वॉशिंगटन पोस्ट हो, ये सब अलाइन थे और कन्विंस थे कि क्लिंटन ही जीतेगी, बट जब रिजल्ट्स आए तो एक्चुअली ट्रंप प्रिवेल्ड। तो द गैप हियर इज दैट जो एडिटर्स हैं, जो जर्नलिस्ट हैं, वो आपस में इतना बात करने में मशरूफ हैं कि जनता क्या सोच रही है उनके बारे में तो उनको पता ही नहीं होता। और उसके बाद फिर वो ऐसा एक्सपेक्ट करते हैं कि दे शुड हैव दिस हाई ग्राउंड, जहाँ पे वो जो कहें वो पत्थर की लकीर हो, और कोई आम आदमी कुछ कहे तो उसकी कोई हैसियत ना हो। सोशल मीडिया ने इसको बदल दिया है, और इसको बदलने की वजह से तकलीफ होना लाजमी है। अगर मैं उस जगह होता तो मुझे भी बड़ा खराब लगता है, यार मैं पहले आई वॉज लाइक दिस गॉड हु राइट अ संडे कॉलम एंड एवरीबडी वुड रीड इट, बट नाउ दैट इज नॉट हैपनिंग। मैं कॉलम लिखता हूँ और 10 रिबटल 2 घंटे के अंदर आ जाते हैं, एंड वेरी वेल रिटन एंड परहैप्स इवन बेटर रिटन। दूसरी बात, आपने कहा हिस्ट्री, म्यूजिक, कल्चर में इसका इन्फ्लुएंस नहीं है। अगेन आई डिसएग्री। हिस्ट्री वॉज अर्लियर द प्रिजन, इट वॉज इन द प्रिजन ऑफ दीज टैक्स फंडेड इंस्टीट्यूशंस। जो सरकार उस समय की चाहती थी वैसा इतिहास लिखा जाता था। अगर हमारे देश में सेक्युलरिज्म की बात हो तो वो वैसी होती थी जो रूलिंग पार्टी चाहती थी। इस देश में औरंगजेब और टीपू सुल्तान को हीरो बनाया गया और दाराशिकों के इस्लाम को छोड़ दिया गया। तो ये जिस प्रकार का नैरेटिव हुआ, ये वही जर्नलिस्ट, वही प्रतिष्ठित पत्रकार करते हैं जिनकी आप जिक्र कर रहे हैं। म्यूजिक, आर्ट, हेलो जी, हाँ ये डिबेटेबल टॉपिक हो जाएगा और लोगों की फ्लाइट निकल जाएगी, क्योंकि था जी जी आजकल क्या हो गया, आप मीडिया पे इल्जाम लगा रहे हैं कि मीडिया भी एक कहा
आ रहा है। आजकल एक जोक चल रहा है कि जी न्यूज पर बैंकों के बाहर जो लगी कतारें उसमें लोग बहुत खुश हैं, आज तक पर लोगों को थोड़ी सी जी बिल्कुल की लगी कतारों में लोग मर रहे हैं। सो यू नो आपका मीडिया भी इतना एंड सोशल मीडिया का प्रेशर है, इसको मेनस्ट्रीम मीडिया पर रिलाइज नहीं करना चाहिए। अगर ये डीमोनेटाइजेशन का इशू ही अगर इतना कॉमन आदमी को इतना वेक्स कर रहा होता तो सड़कों पे लोग उतर होते, पर ऐसा नहीं हुआ। लोग लाइन में खड़े हुए, लोग क्यू में खड़े हुए, और मुझे लगता है और शायद कल अखबारों में आ जाएगा कि लखनऊ लिटरेचर फेस्टिवल में थोड़ी सी देरी की वजह से दो लोगों की फ्लाइट छूट गई। तो हम अपना अगला सत्र बस शुरू करने वाले हैं क्योंकि और भी जो हमारे साथ हैं पैनलिस्ट हैं मेहमान हैं उनकी फ़्लाइट है, वो जाना चाहेंगे। तो बहुत बहुत शुक्रिया। ये ऐसा टॉपिक है कि चलता ही रहेगा शायद सारा दिन और कहीं कोई अग्री करेगा या नहीं करेगा। लास्ट सर, फ्लाइट आपकी भी है? नहीं, हम तो फ्लाइट छोड़ने को तैयार हैं। आप भी नहीं चाहते। मैं बात कर रहा हूँ कि अभी ये ऐसा मौका नहीं है कि हम लोग नेताओं की बात करें, ये इसका मकसद भी सेशन का नहीं है। और मेरे ख्याल में जितनी चर्चा हुई है हमने अपनी अपनी बात कही है, पर ये तो बीच में एक बात आपने कही है कि प्रतिष्ठा पत्रकार की जो है वो TRP आपकी रेटिंग तय करती है, रेटिंग जिसको हम TRP कहते हैं। मैं इससे ये कहता हूँ कि मैंने 40 साल पत्रकारिता की और जनसत्ता जैसे अखबार की कोई भी TRP नहीं थी, क्योंकि जो बिकता है वो एक अलग संसार है। जो ज़्यादा देखी जाती है फिल्में वो सचित रेती नहीं हो सकती हैं, वो ऋतु गटकी नहीं हो सकती हैं, यहाँ तक कि वो ऋषिकेश मुखर्जी की फिल्में भी उतनी नहीं हो, सलीम जावेद की फिल्म उतनी देखी जाएगी। तो ये जो रेटिंग की बात है ये प्रतिष्ठा से इससे मत जोड़िए। मेरा मानना ये है कि कई जगहों पर तो रेटिंग जो है जिनकी कम रही है उनकी प्रतिष्ठा ज़्यादा रही। इसलिए अगर आप ये मानते हैं कि रेटिंग जो है वो किसी चैनल की या किसी पत्रकार की कम है और किसी की बहुत ज़्यादा है, तो मेरा मानना ये है कि उसको संदेह की नज़र से आप देखिए, हो सकता है कि पत्रकार की प्रतिष्ठा ना। जी, और फिलहाल श्री जयंत कृष्णा जी को मंच पर आमंत्रित करना चाहूँगी, लखनऊ एक्सप्रेशंस के फाउंडर डायरेक्टर, कि हमारे जो पैनलिस्ट हैं उनको सम्मानित करें। श्री ओम थानवी जी को बहुत बहुत शुक्रिया आपका, आप यहाँ आए अपने विचार साझा किए। श्री ओम थानवी जी का सम्मान लखनऊ एक्सप्रेशंस की तरफ से, लखनऊ लिटरेचर फेस्टिवल टीम की तरफ से, और ये कैलेंडर श्री अजेश जायसवाल जी की तरफ से, मिस्टर रचित सेठ ये चिकनकारी की यादें लेके जाइए, और ये मेमेंटो और कैलेंडर मिस्टर रचित सेठ के लिए, एंड मिस्टर मालवीय। बहुत बहुत शुक्रिया आप सबका। और एक ग्रुप फोटोग्राफ के लिए आप सब आगे आ जाएं। बहुत बहुत शुक्रिया ऋचा जी आपका, मिस्टर गुरु प्रकाश जी आपका। तो ये मैजिकल सेशन था, मीडिया मैजिक। जोरदार तालियां हो जाएं सेशन के लिए। आप सहमत हुए होंगे कुछ लोगों से असहमत होंगे, लेकिन यही तो मज़ा है ज़िंदगी का, सब लोग एक दूसरे के साथ